अगर आपको सर्दी, खांसी, जुकाम, गैस, एसिडिटी, बदहजमी से बचने के लिए एक ऐसा पौधा मैं बताता हूँ जो आप घर में लगा सकते हो और आपके बहुत काम आएगा। ये पौधा देखिए, छोटे छोटे पत्तों वाला पौधा है। इसका अगर आप पत्ता देखोगे तो इसमें एक ऐसी खुशबू आती है जिसका मसाला आप यूज भी करते हो। और ये करना क्या है, इसके 3-4 पत्ते लेने हैं, 1 गिलास पानी में थोड़ा सा उबालना है, गर्म रह जाएगा वो, उसके बाद थोड़ा सा गुनगुना होने दो। जब भी आपको सर्दी खांसी हो रही है या गैस बन गई है, एसिडिटी हो गई है, तब आप उसको पी लो, या इसके पत्ते चबा के भी खा सकते हो। और इसको अगर आप ऐसे तोड़ के सूंघोगे तो आपको अजवाइन जैसी खुशबू आएगी। ये पौधा आपको घर में जरूर लगाना चाहिए और ये गार्डनिंग के लिए और डेकोरेशन के लिए बहुत अच्छा पौधा है। धन्यवाद।